दोस्तों हम लोगों ने अभी क्रॉस किया है डाल्डा साइड एरिया और हमने भी शेरशाह क्रॉस किया है, शेरशाह ब्रिज। अब आगे बढ़ रहे हैं हम। ट्रेन की स्पीड नॉर्मल ही है, अभी इतनी फास्ट भी नहीं है। एंजॉय करें मेरी इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी दबाइए ताकि आने वाली अपडेट आपको लाजमी मेरी मिलते रहे। और अब हम आ गए हैं शाह लतीफ़ स्टेशन। ये आपको दिखाते हैं मिस्टर शाह लतीफ़। हमारी गाड़ी आ गई इस वक्त शाह लतीफ़ स्टेशन पे और इसका यहाँ पे भी स्टॉप है 1 मिनट का। अराइवल कर चुकी है, तो ये इसमें ब्रेक मार दी है। और आप देख सकते हैं यहाँ भी आवाम हमारी कुछ उतर रही है।